Hello and welcome everyone. My name is Kushal Singh and I am an educator on Unacademy. On this channel of Unacademy, we talk about various things related to exam preparation, current affairs, newspaper reading, practice sessions, and many other such sessions. And as a part of our endeavor to give you complete information about law and allied topics, we have started this series where I come every week and give you information on the various law entrance examinations that happen across our country and how to write them, what is the syllabus of the examination, which college to choose, what are the advantages of those colleges. All of those things I try to discuss in these sessions. So welcome to my session on Punjab University ke LLB entrance examination. Today we are going to talk about Punjab University, its programs, what are the various requirements, what are the things that you need to prepare for, what is the exam model going to be like, all of those things and such many more interesting and useful videos are going to be released on this channel. So if you haven't liked this channel yet, go ahead and click on that like button. और इतना ही नहीं, आप लोग Unacademy download करके मेरा code use कर सकते हैं and you can unlock a lot of free content on the Unacademy app. So do not forget to do that. All the links are given in the description down below. So like I said, today I'm going to be discussing about Punjab University, its programs, its centers, examination, and what are the various other things that you need to know if you are planning to write the Punjab University LLB entrance examination. But before I start with that, I am going to quickly tell you about a few things I think you should know about Unacademy and a few new batches which I think would be really, really useful for you. So Unacademy पे चालू हो चुका है 2022 का एक 1 year batch which is going to help you prepare for CLAT, MAHCET and BLAT for 2022. And a similar batch for 2023 has also been started on Unacademy जहाँ पे 2 साल के टाइम में हम आपको प्रिपेयर कराएंगे इन सभी एग्जामिनेशंस के लिए. यू विल बी टॉट फ्रॉम बेसिक थियोरी टू एप्लीकेशन ऑफ दैट थियोरी एंड ample of tests to ensure that you not only understand the basics of the examination but you also grasp the concepts to a level where you are able to perform well in the examination. तो इन सब को encompass करता हुआ एक course Unacademy पे चालू हुआ है जहाँ पे आप live बैठ सकते हैं, recorded sessions दे सकते हैं, monthly compendiums आपको मिलेंगे, mock tests आपको मिलेंगे which will help you prepare in a completely holistic manner for your upcoming examination. इतना ही नहीं, आप ये सारा subscription ले सकते हैं 10% discount पे by using my code. And if you haven't yet downloaded the app, जैसा कि मैंने कहा, ऐसे बहुत सारे free features हैं, free special classes हैं, जो आप attend कर सकते हो Unacademy पे, which will help you prepare for the exam in a better manner. तो ये सब free of cost हैं. बहुत सारी स्पेशल क्लासेस लाइव हैं, फ्री हैं, आप फैकल्टी से बात कर सकते हैं, अपने डाउट सॉल्व करवा सकते हैं. ये सब करने के लिए भी आपको नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन डाउनलोड करना है एंड मेरा कोड यूज़ करना है KUSHALLIVE एंड ये कोड यूज़ करके आपको सारा जितना भी फ्री कंटेंट है वो पूरा अनलॉक हो जाएगा एंड यू विल बी एबल टू एक्सेस इस ऑल. सो डू नॉट फॉरगेट टू डू दैट एट द अर्लीस्ट इफ यू हैवंट येट subscribe to the Unacademy application. तो जैसा कि मैंने कहा, आज मैं आपको बताने वाला हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी और उसके प्रोग्राम के बारे में. सो पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में लोकेटेड, विच इज़ वेरी फेमस फॉर अ लॉट ऑफ थिंग्स, फॉर इट्स कैंपस, फॉर बींग वन ऑफ द मोस्ट प्रिस्टीन यूनिवर्सिटीज एवर, फॉर बींग लोकेटेड इन वन ऑफ द म्यूज हैविंग वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटिफुल कैंपसेस एंड नॉट जस्ट दैट, फॉर बींग वन ऑफ द ओल्डेस्ट एंड मोस्ट रिप्यूटेड यूनिवर्सिटीज इन आर कंट्री. और यही यूनिवर्सिटी से आप ले सकते हैं अपनी एलएलबी की डिग्री अगर आपने ख़त्म किया है अपना 12th या फिर अभी आप 11th में हैं या 12th में हैं एंड अगर आप एक्सप्लोर कर रहे हैं अबाउट कॉलेजेस एंड यू ट्राइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट ऑल आर द वेरियस कॉलेजेस, व्हाट आर द एनएलयूज, व्हाट आर द नॉन एनएलयूज, तो नॉन एनएलयू कॉलेजेस में काफ़ी रेप्यूटेड और बहुत ही बढ़िया सा कॉलेज है पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज या पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल स्टडीज. तो इस कॉलेज के 3 सेंटर्स हैं जहाँ पे ये कोर्स दिया जाता है और 2 कोर्सेज हैं जो यहाँ पे आपको मिलेंगे. आपको बीए एलएलबी मिलेगा और बीकॉम एलएलबी, ये 2 प्रोग्राम्स ये कॉलेज रन करता है. ये कहाँ कहाँ रन करता है,
कैसे आप इसका एडमिशन ले सकते हैं, क्या क्या आपको प्रिपेयर करना है, ये सारी चीज़ें मैं अब आपको बताने वाला हूँ। तो पहले करते हैं बात अबाउट द थ्री सेंटर्स और थ्री यूनिवर्सिटी और द थ्री कॉलेजेस दैट द यूनिवर्सिटी हैज। तो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं ये तीन, दो तो सेंटर्स हैं और एक है यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल स्टडीज जो चंडीगढ़ में सिचुएटेड है, जहाँ पे आपको अराउंड 180 सीट्स मिलेंगी। फिर PURC लुधियाना और PURC होशियारपुर। PURC stands for पंजाब यूनिवर्सिटी रीजनल सेंटर। सो बिकॉज द यूनिवर्सिटी कान बी देयर एवरीवेयर एंड दे कैन नॉट बिल्ड द यूनिवर्सिटी एवरीवेयर एंड इट्स सेंट्रली लोकेटेड एट अ प्लेस, मेनी यूनिवर्सिटीज हैव दिस सिस्टम वेयर दे हैव सेंटर्स। तो पंजाब यूनिवर्सिटी का रीजनल सेंटर है लुधियाना में और होशियारपुर में, वहां से भी आप ये कोर्स परस्यू कर सकते हैं। तो दीज आर दी थ्री इंस्टीट्यूट्स दैट कम अंडर पंजाब यूनिवर्सिटी विच ऑफर दीज लॉ प्रोग्राम्स। अब जैसा कि मैंने आपको कहा था, दो तरीके के कोर्सेस आपको मिलेंगे एंड जो BA LLB एंड BCom LLB है, ये आपको सभी BA LLB आपको सभी सेंटर्स पे भी मिल जाएगा, बट BCom LLB आपको सिर्फ यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल स्टडीज यानी चंडीगढ़ में मिलेगा। सो अब देखते हैं कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। BA LLB 5 years इंटीग्रेटेड कोर्सेज की 180 सीट्स हैं इन चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट जो है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट जो है यूनिवर्सिटी का वहाँ पे। एंड BCom LLB के लिए भी 180 सीट्स है, यानी ये हो गए आपके टोटल 360 सीट्स फॉर दिस पर्टिकुलर कोर्स BA LLB एंड BCom LLB। एंड BA LLB ऑनर्स 5 year वाला जो प्रोग्राम है वो आपको पंजाब यूनिवर्सिटी रीजनल सेंटर लुधियाना में भी मिलेगा एंड आपको पंजाब यूनिवर्सिटी रीजनल सेंटर होशियारपुर में भी आपको मिलेगा, बट वहाँ पे आपको BA LLB का कोर्स ही मिलेगा। BCom LLB आप वहाँ से नहीं परस्यू कर सकते, ये दोनों सेंटर्स वो कोर्सेज ऑफर नहीं करते हैं। एंड दीज सेंटर्स हैव अबाउट 60+60 120 सीट्स। अब अगर हम बात करते हैं रिजर्वेशन एंड रिलेटेड थिंग्स ऑफ द एग्जामिनेशन, देन रिजर्वेशन इज अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रिजर्वेशन हर आपको कॉलेज में मिल जाता है, स्टेट बेस्ड कॉलेज में आपको मिल जाता है, वही रिजर्वेशन मॉड्यूल आपको यहाँ पे भी मिलेगा। एंड वन एडवांटेज ऑफ दैट इज दैट स्टूडेंट्स हु आर फ्रॉम इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस विल गेट अ लॉट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम द कॉलेज। स्टूडेंट्स हु आर फ्रॉम द रिजर्व्ड कैटेगरी विल गेट अ लॉट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम द कॉलेज, नॉट जस्ट इन द फॉर्म्स ऑफ रिजर्वेशन ऑफ सीट्स बट ऑल्सो इन द फॉर्म ऑफ फाइनेंसिस एंड स्कॉलरशिप्स प्रोवाइडेड टू यू। एंड अगर आप स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे हैं एंड अगर आपने अपने स्टेट को, डिस्ट्रिक्ट को, या आप किसी भी अच्छे लेवल पे अगर आपने स्पोर्ट्स खेला हुआ है तो आपके लिए स्पोर्ट्स कोटा भी अवेलेबल है एंड अ फ्यू नंबर ऑफ सीट्स आर ऑल्सो रिजर्व फॉर द NRI कोटा। डिटेल इंफॉर्मेशन जो है रिगार्डिंग द रिजर्वेशन आपको पंजाब यूनिवर्सिटी की वेबसाइट, पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ स्कूल की वेबसाइट पे इजीली मिल जाएंगी। एंड अगर आप में से और कोई भी कुछ भी जानना चाहता है अबाउट द रिजर्वेशन एंड एनी अदर रिलेटेड थिंग्स, इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर डाल दीजिएगा सो दैट आई कैन रिप्लाई टू योर कमेंट्स एंड लेट यू नो अबाउट द क्वेश्चंस दैट यू हैव इन टर्म्स विद रिजर्वेशन ऑफ द सीट्स ऑफ दिस कॉलेज। तो ये हो गए टोटल सीट्स, तीन है हमारे पास सेंटर्स, 180+180 इन चंडीगढ़, होशियारपुर और लुधियाना में आपके 60+60 सीट्स आपको अवेलेबल हैं। नाउ लेट अस टॉक अबाउट हाउ टू गेट एंट्री इनटू दिस कॉलेज। अगर आपको पंजाब यूनिवर्सिटी में एंट्री लेनी है तो व्हाट आर द थिंग्स दैट यू नीड टू कीप इन माइंड एंड व्हाट इज द एग्जामिनेशन गोइंग टू बी लाइक। तो अनलाइक मेनी अदर लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन, दिस इज एन एग्जामिनेशन दैट इज स्लाइटली डिफरेंट, बिकॉज यहाँ पे जो आपका फाइनल एडमिशन होता है वो एडमिशन सिर्फ और सिर्फ आपके क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के बेसिस पे नहीं होता है। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के बेसिस पे प्रीलिमिनरी मेरिट लिस्ट निकलती है एंड देन आपके 12th के मार्क्स के बेसिस पे आपको 50% वेटेज दिया जाएगा एंड 50% वेटेज दिया जाएगा आपके क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, यानी आपके एंट्रेंस टेस्ट के एग्जामिनेशन के बेसिस पे। तो इस तरह से आपका फाइनल मेरिट लिस्ट कैलकुलेट किया जाएगा एंड इस बेसिस पे आपको एडमिशन मिलेगा।
and you are going to have 100 questions in this examination. 60 questions will be based on general knowledge and current affairs. Now, this is one of those examinations जहाँ पे बहुत ज़्यादा importance दी जाती है बाकी allied subjects को. बाकी allied subjects का मतलब है, in other examinations we see that आपका law या फिर English या reasoning इस तरह के subjects को बहुत importance दी जाती है, but यहाँ पे सबसे ज़्यादा importance दी जाती है general knowledge और current affairs को. यानी you have to be updated with everything related to general knowledge and current affairs. 12th तक का general knowledge आपका complete होना चाहिए. You should be aware of all the various important things that are happening in the world, international occurrences. As far as GK is concerned, you should know about international organization, international dates, international leaders, news of international importance, policies, international organizations. इस तरह की सारी चीजें आपकी updated होनी चाहिए. नाउ इन जनरल इटसेल्फ द क्लैट एग्जामिनेशन डिपेंड्स अ लॉट ऑन जनरल नॉलेज एंड लॉट ऑफ प्रिपरेशन गोज इनटू प्रिपेयरिंग लॉट ऑफ एफर्ट गोज इनटू प्रिपेयरिंग फॉर जनरल नॉलेज एंड इन ऑर्डर टू हेल्प यू ऑल विद दैट इन ऑर्डर टू मेक दैट प्रोसेस ईजी हम अनअकैडमी के सेशंस में या अनअकैडमी के जो बैचेस होते हैं वहाँ पे आपको करंट अफेयर्स और जीके का कंपेंडियम दिया जाता है. अब ये कंपेंडियम क्या होता है, इस कंपेंडियम में मिलेगी आपको सारी इन्फॉर्मेशन इन अ कंसोलिडेटेड फॉर्मेट ऑन द बेसिस ऑफ ईच मंथ एंड यू जस्ट हैव टू गो विद ऑल दीज थिंग्स. यहाँ पे हमारे एक्सपर्ट्स हैं, फैकल्टीज हैं, जिन्होंने सारी न्यूज गो थ्रू करके प्रिपेयर किया होता है एंड यू डोंट हैव टू वरी अबाउट मिसिंग आउट ऑन एनीथिंग एंड यू कैन डायरेक्टली लर्न फ्रॉम दैट कंपेंडियम. ऑल्सो दिस चैनल हैज मेनी मेनी वीडियोज वेयर यू कैन लर्न अबाउट डेली जीके. And you can also download the application to attend special classes that our top faculties and educators take for GK. तो ये चीजें भी आप use कर सकते हैं अपने पंजाब यूनिवर्सिटी के entrance preparation के लिए. So 60 marks, that is 60% marks जो है आपके GK और current affairs पे आएंगे. तो you have to place a lot of importance on both these areas. 20 मार्क्स आएंगे आपके एप्टीट्यूड ऑफ लॉ के लिए, जिसमें आपको मेजरली कवर करवाया जाएगा क्रिमिनल लॉ, कॉन्ट्रैक्ट लॉ, लॉ ऑफ टॉर्ट्स एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कॉन्स्टिट्यूशन. इन एरियाज से ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. आप लोग मेरी फ्री लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हैं अनअकैडमी पे, वेयर आई टेक लीगल रीजनिंग एंड यू कैन ऑल्सो वॉच वेरियस वीडियोज ऑन दिस चैनल ऑन लीगल रीजनिंग एंड हाउ टू इम्प्रूव दोस एरियाज. मैं लीगल रीजनिंग को सिंप्लीफाई करके अपने सेशंस में पढ़ाता हूँ. तो अगर नहीं डाउनलोड किया है ऐप तो जल्दी से कीजिए. एंड एज फार एज बुक्स आर कंसर्न, तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ज़्यादा बुक्स लेने की जरूरत नहीं. कोई भी एक बुक ले लीजिए, या तो पियर्सन की बुक ले लीजिए या वाइली की बुक ले लीजिए इन ऑर्डर टू प्रिपेयर फॉर दिस एरिया, बिकॉज द हाइएस्ट इंपॉर्टेंस एंड हाइएस्ट एफर्ट दैट यू नीड टू पुट इज इन योर जनरल नॉलेज एरिया. देन मेंटल एबिलिटी में आपको बेसिक लॉजिकल रीजनिंग एंड क्वांट्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. पजल्स हो गए, सीटिंग अरेंजमेंट्स हो गया, टाइम एंड स्पीड हो गए, इस तरह के बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. और इंग्लिश एक ऐसा एरिया होगा जहां पे आपको क्वेश्चंस 10 मार्क के पूछे जाएंगे. सो 10 फ्रॉम मेंटल एबिलिटी एंड 10 फ्रॉम इंग्लिश लैंग्वेज. सिंपल क्वेश्चंस ऑन द बेसिस ऑफ इडियम्स, यूसेजेस, बेसिक ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, इस तरह की चीज़ें आपको इस एग्जामिनेशन में पूछी जाएंगी. सो दिस इज द फॉर्मैट ऑफ द एग्जामिनेशन. दिस इज व्हाट द एग्जामिनेशन लुक्स लाइक. नाउ एज फार एज ऑल दोस पीपल वांट टू नो अबाउट फीस, कितनी इंपॉर्टेंट है फीस, वेरी इंपॉर्टेंट. दे चार्ज क्लोज टू अबाउट 1 lakh रुपीज फॉर अ सेमेस्टर, 41,000 प्लस 50,000 इन द नेक्स्ट सेमेस्टर. सो 1 year की फीस आपकी ऑलमोस्ट 1 lakh है. Around 10,000 rupees is hostel fees, which is also provided on merit basis. तो इन सब basis पे अब आप decide कर सकते हैं कि अगर आप prepare कर रहे हैं PU LLB के लिए तो आपको किस किस चीज़ के लिए prepare करना है, कैसे prepare करना है, क्या क्या चीज़ को ध्यान में रखना है. Now, if you have any other questions about Punjab University LLB entrance, do let me know in the comments down below and I'll be glad to answer them in the comments or create another video. And if there is any other university that you want me to talk about, do let me know in the comments down below कि मैं और कौन कौन से videos बनाऊँ. And भूलिएगा नहीं, use my code KUSHALLIVE to attend our free live classes. One of the best features of an academy is that we have one of the biggest collection of free live classes जो आप live attend कर सकते हैं, recorded attend कर सकते हैं. And अगर आपको doubts हैं तो अपनी faculty से बात करके अपने सारे doubts वहीं पे clear करवा सकते हैं.
मच मच इंटरैक्टिव देन आर क्लासेस ऑन यूट्यूब. आप पोल क्विजेस ले सकते हैं. सो सो मेनी थिंग्स दैट यू कैन डू ऑन अ फ्री लाइव क्लासेस एंड दैट यू कैन लर्न एंड प्रिपेयर फॉर योर एग्जाम कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट. सो डोंट मिस आउट ऑन दैट अपॉर्चुनिटी. क्लिक ऑन द लिंक डाउन बिलो, यूज माई कोड कुशाल लाइव एंड गेट योर क्लासेस एट द अर्लीस्ट. बाय बाय एंड टेक केयर.